हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने सैमसंग गैलेक्सी F23 एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन में आप जो अपने मोबाइल फ़ोन की स्पीकर की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में से प्रॉब्लम आ रही है या स्पीकर में साउंड की आवाज़ नहीं आ रही, तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको करना क्या है। देखिए दोस्तों, आपको सबसे पहले ना यहाँ पे आपको कुछ कन्फर्मेशन आपको यहाँ पे करनी है। देखिए, अगर आपके मोबाइल फ़ोन का जो ब्लूटूथ होता है ना, आपके मोबाइल फ़ोन का ब्लूटूथ अगर चालू है और अगर किसी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड है, तो आपको अपने ब्लूटूथ को जो है ना वो बंद कर देना है, ठीक है ना। इससे क्या होता है कि आपके मोबाइल फ़ोन का जो स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है अगर ब्लूटूथ अगर चालू रहता है तो, ठीक है। एक चीज़ और चेक करनी है, अगर आपके मोबाइल फ़ोन का एयरप्लेन मोड अगर फ्लाइट मोड चालू है तो इसे भी आपको बंद कर देना है, ठीक है। और ये भी आपको कन्फर्मेशन करनी है कि आपका मोबाइल फ़ोन अगर साइलेंट मोड पर एक्टिवेट है तो साइलेंट मोड से आपको अपने फ़ोन को हटा देना है, ठीक है। ये 2-3 कन्फर्मेशन आपको करनी है। अगर ये सेटिंग्स अगर आपकी चालू रहती है तो इससे आपके मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती, ठीक है ना। ये आपको बंद रखनी है। अब दोस्तों, इसके बाद यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन को सबसे पहले रीस्टार्ट करना है, ठीक है। रीस्टार्ट करने के लिए आपको मोबाइल फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। आपकी स्क्रीन के सामने एक पेज आएगा, इसमें आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन मिलता है, रीस्टार्ट पे टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फ़ोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है, हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई कमी आ जाती है तो वो कमी जो है दूर हो जाती है। कमी क्या हो सकती है, देखिए हमारा मोबाइल फ़ोन जो है वो हैंग करता है, मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है, ऐसी बहुत सारी कमियां जो है एंड्रॉइड सिस्टम की दूर हो जाती है फोन को रीस्टार्ट करने से, ठीक है। अब दोस्तों, इसके बाद यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेटेड है या नहीं है। दोस्तों, कई बार ऐसा होता है हमारे फोन के सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर अपडेट आता है तो हमें पता नहीं लगता है। तो मोबाइल फोन का जो सॉफ्टवेयर होता है वो अपडेटेड ना होने के कारण हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में कुछ कमियां आने लगती है। तो आपके फोन का जो सॉफ्टवेयर है वो आपका अपडेटेड है या नहीं, आपको कैसे चेक करना है। देखिए, इसके लिए आपको सबसे पहले मोबाइल फोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है, ठीक है। मोबाइल फोन का इंटरनेट आप चालू कर लीजिए। इसके बाद आपको जो है मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है, ठीक है। सेटिंग पेज को ओपन करिए। सेटिंग पेज में आपको नीचे की साइड सॉफ्टवेयर अपडेट का ऑप्शन मिलेगा, इसे टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको डाउनलोड इंस्टॉल पे टैप करना है। तो यहाँ पर आपको सॉफ्टवेयर अपडेट के इस पेज में अगर कोई भी आपको अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल कुछ भी अगर लिखा हुआ यहाँ पे दिखाई देता है तो उसे आपको टैप करके अपने फोन का सिस्टम जो है यानी कि सॉफ्टवेयर जो है वो अपडेट कर लेना है, ठीक है। इससे आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अब दोस्तों, एक काम आपको और करना है, आपके मोबाइल फोन का जो स्पीकर होता है ना उसे आपको हल्के हाथों से साफ करना है, क्योंकि देखिए मोबाइल फोन के स्पीकर में जो है ना थोड़ी बहुत धूल मिट्टी जमा हो जाती है, जिसकी वजह से हमारे फोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है। तो आपको अपने मोबाइल फोन का जो स्पीकर है उसे आपको हल्के हाथों से साफ करना है, ज़्यादा ताकत नहीं लगानी है, नहीं तो ताकत लगाने से क्या होगा, प्रेशर लगाने से आपके मोबाइल फोन के स्पीकर के जो अंदर के पार्टिकल्स हैं वो डैमेज हो सकते हैं, आपके मोबाइल फोन का स्पीकर बिल्कुल खराब हो सकता है। तो आपको हल्के हाथों से साफ करना है, इस बात का ध्यान रखना है, ठीक है। इसके बाद आपको आखिरी प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने फोन को एक बार रीसेट कर देना है। देखिए, फोन को रीसेट आपको तभी करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस अगर काम नहीं करते हैं तब रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना, ठीक है। फोन को रीसेट करने के लिए फोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। इसके अंदर आपको सबसे ऊपर सर्च आइकन आपको टैप करना है। अब यहाँ पर आपको सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको टाइप करना है, तो आपको नीचे की साइड रीसेट का ऑप्शन शो होगा, रीसेट पे टैप करना है। आपका फोन डायरेक्टली आपको रीसेट की सेटिंग में लेकर आ जाएगा, इसे टैप करना है, ठीक है। अब दोस्तों, यहाँ पर आपको अगले पेज में नीचे की साइड फैक्ट्री डेटा रीसेट का ऑप्शन मिलेगा, इसे टैप करना है। इससे आपका फोन रीसेट हो जाएगा और आपके फोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जो जितना भी डेटा सारा डेटा आप किसी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद ही फोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैंने आपको जितने ही प्रोसेस आपको बताए सारे आपको यूज करने से आपके मोबाइल फोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर ये सारे प्रोसेस यूज करने के बाद भी अगर आपके स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आपको करना क्या है। देखिए दोस्तों, आपके फोन का जो सर्विस सेंटर होगा ना वहां पर आपको चले जाना, अपना फोन वहां पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत होगी जिसकी वजह से आपकी प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन आपको बताए हैं वो मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं। अगर मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर की किसी कमी की वजह से प्रॉब्लम आ रही है तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, अदरवाइज आपको फोन के सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा।